बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो आज हम पढ़ते हैं, ठीक है, कि अगर हमारे पास कुछ एंगल्स हो एक स्ट्रेट लाइन पे, तो उसमें अगर हमारे पास एक एंगल अननोन हो तो उसको किस तरह फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हमने क्या पढ़ना था। अभी तक जो हमने पढ़ा है कि हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन होता है, ठीक है, तो स्ट्रेट लाइन पे टोटल एंगल कितना होता है? 180 डिग्री। कैसे? फॉर एग्जाम्पल इफ आई ड्रॉ अ स्ट्रेट लाइन लाइक दिस ऑन दिस हॉरिजॉन्टल लाइन, यू कैन सी दैट दिस इज 90 डिग्री, ठीक है, एंड दिस इज 90 डिग्री। सो 90 प्लस 90 इज 180. सो इट मीन्स दैट द टोटल एंगल ऑन अ स्ट्रेट लाइन इज 180 डिग्री। 180 clear? Degree. So, yes, we can also say that the angle here, total angle is 180. It is 180 degree. Clear? Yes. So, let's suppose this part, clear? This whole part, it is 49 degree. So now we need to find that how much is the angle here on this part. So it's very easy. Just subtract this part from 180. From 180. Yes. So you will get the answer. Okay. Yes, so sir. In order to do that, if you want to find the value of A, so we just need to write A equals to 180 minus 49 and A equals to 131. Clear? 131. It is already solved here, you can see. Clear? Yes, sir. Now, again, here, you see, angle, there, the whole plane, the whole line is divided in three segments. ठीक है? तो फर्स्ट एंगल इज 31, सेकंड इज B, एंड थर्ड इज 57. नाउ वी नो दैट द सम ऑफ ऑल दीज एंगल्स 57 प्लस B प्लस 31 मस्ट बी इक्वल टू व्हाट? ये सारा एंगल किस चीज के बराबर होना चाहिए? इट मस्ट बी इक्वल टू 180 डिग्री. ठीक है, नाउ वी वांट टू फाइंड this B, so what do we need to do? B, we have to isolate B and shift the 57 and 31 to the other side. So how do we do it? It is minus 57 minus 31 and you get the answer for B, which is 92. Clear? So that's how we find the angle. Let's suppose I'll give you an example. Another example, let's suppose we have a straight line, clear, and on this straight line, that's the angle A and B, and let's suppose this angle is 40, clear. So what is the angle here? The angle here is 40 degrees. So what is going to be the angle here? 140. Because how? Because we know that the total angle here is 180 degrees. So if you want to find the angle, this angle, so you need to find what? You need to just subtract this 40 from 180 degrees and you will get the answer. Clear? Yes, sir. Achha, now we have some practice now question. I want you to solve this. Question number one goes to Hansa. Question number two goes to Lobaba. Shama. Yes, sir. So you need 180 degree, na? Uh-huh. Second. Okay. Hansa,
आपका कैमरा ऑन है, आपका वीडियो ओपन हो गया है. नहीं तो ठीक है, चलो रिकॉर्डिंग में फिर देख लेना. अच्छा तो नाउ टू फाइंड नाउ तो द टोटल एंगल इज 180 व्हिच इज इक्वल टू 122 प्लस ए. क्लियर? यस सर. सो if we want to find a, so we have to shift. We need to shift this 22 to this side. So the sign of 122 will change. It will be reversed. How? ठीक है. तो माइनस पे चला गया ना. हाँ, 180 minus 122 equals to a. A. ठीक है. And this becomes 180 minus 122 is how much? 180 minus 122 is how much? 180 minus calculator. 10 minus 2 is 8. Sir, 58 equals to A. So the angle here, so this A is, this is the angle. Well, Hansa, aap apna mic filhal mute kar lo. Theek hai, jab aap bologi to khud unmute kar lena. अभी आपकी तरफ से बहुत शोर आ रहा है. ओके, दिस ए इक्वल्स टू 58. ठीक है, समझ आ गई इसकी? यस सर. अच्छा, नाउ वी वांट टू फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस बी हियर एंड पार्ट बी. सो अगेन वी नो दैट 180 इज द टोटल एंगल व्हिच इज इक्वल टू 95 plus 65 plus b. Clear? Now we want to find the value of b, so we need to shift 95 and 65 to the other side of the equation. Clear? Yes, so minus its sign will be changed. So 95 minus 65 equals to b. 20. Clear? Yes. Now you can tell me the answer now. 180 minus sir, 20. 20? Okay, so yes, B equals to B. So now the angle here, B is 20 degrees. 20. Okay. Now, now let's do it for part C. Clear? We need to find the value of C, but you can always write that 180 is the total angle, which is equal to 2C. Plus okay. 100 plus 3C. So we can write here 180 minus 100 because the minus will be transferred to the other side of the equation. Clear? And 2C plus 3C equals to 5C. Clear? Now yes. This becomes 80 equals to 5C. Now we need to shift 5 to the other side of the equal sign. So if you want here, it is in multiplication. So when it goes to the other side, will become in division. So 80 divided by 5 equals to C, and we can say 12 equals to C because 12 fives are 80. 80. Clear? Now, yes, it is sir. The value of C. Now, we found the value of C, but here you can see that we have the angle 3C and here the angle is 2C. So, if you want to find the angle here, so you just need to find put the value of C, which is 2 multiplied by 2C, and it becomes 2 and 2, 12. Mm-hmm. Yes, equals sir. To 24. So the angle here
this angle is 24 and 3c will be equal to 3 and 2 12 and this becomes 36. Clear? Okay. So this yes, total ma'am. Angle you see this total angle is 36 and 36. This total angle is 24. Clear? Yes, yes sir. Okay. Samajh aayi iski? Yes, sir. Achha. Now going exercise 10A, question number 5, A to D, 6 A to B and 10 A to B. Clear? So let's go to the exercise now. It was question number 5, A to D. Now, acha, ab yahan par kya karenge? Lubaba, aap batao, baaki sab chup. Yes, sir. Acha, batao, yahan par agar hum A ki value find karenge, to kya kya likhenge? Sir, question number 5, part A, no? Ji, ji. 180 is equal to? 180 equals to? Nahi, ye 180 hai. 180 wala hi hai. हाँ 180 वाला ही स्ट्रेट लाइन है ना स्ट्रेट लाइन क्या होता है स्ट्रेट लाइन 33 plus a so 180 minus 33 equals a so it becomes 147 equals to a so the value of this angle a is what? 147. This A is equal to 147. Now I have the now the question is it what type of angle is it? Is it acute angle? Obtuse or it is obtuse, I think. Obtuse angle. Obtuse angle. Yeah. It yes. is an obtuse yes. angle. Clear? अच्छा अब हंसा की बारी है हंसा हैज टू डू क्वेश्चन नंबर 5B ओके सर हंसा बताओ कि 5B में क्या करेंगे सर 180 इज इक्वल्स टू हां 73 प्लस 42 प्लस बी दैट्स बी सर नाउ नाउ वी विल शिफ्ट 180 माइनस माइनस 73 minus 42 equals to b और इससे जो भी value आएगी so that will be the answer तो answer yes. क्या होगा यहाँ पर sir 1 minute 42 minus 73 minus 42 2 minus 1 calculator अपने पास रख लिया करो ठीक है जब okay. भी हम math class लेते हैं sir 1 second 73 minus 42 अच्छा यहाँ पर देखो 180 माइनस 73 माइनस 42 इक्वल्स टू क्या है आंसर 65 हाँ सर 65 निकल आया मेरा ठीक है तो आंसर इज 65 इक्वल्स टू बी और हमेशा जब भी आप एंगल फाइंड करते हो ना इसके साथ यहाँ पर एक छोटा सा ऐसे कर लिया करो उसका क्या मतलब होगा डिग्री ठीक है जैसे आप यहाँ देखो ए के साथ क्या है ये छोटा सा है ना बी के साथ देखो एक छोटा सा बबल है 42 के साथ देखो छोटा सा बबल है इट रिप्रेजेंट्स दैट इट इज एन एंगल ठीक है नाउ क्वेश्चन नंबर सी इज फॉर शानदान सर 96 कैसे स्टेप्स बताओ ओके 180 माइनस 4c 180 माइनस 4c हां माइनस 80 माइनस 80 यस हो गया ना गलत है ना ना 180 इक्वल्स टू 4c
प्लस एटी प्लस सी। पहले आपने ये स्टेप करना है कि दिस टोटल एंगल, ठीक है, ये जो टोटल एंगल है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये कितने का बराबर है? 180 के। 180। और इसको फिर 180 एंगल को डिवाइड किया है थ्री एंगल्स में, एक ये एंगल है, एक ये एंगल है और एक ये एंगल है, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि 180 इज द टोटल एंगल विच इज इक्वल टू थ्री पार्ट्स एंड दोस थ्री पार्ट्स 4c 80 and 5c only c, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट स्टेप शुड बी दैट यू नीड टू लाइक shift this 80 to this side because 4c and c has a variable in it, so you cannot shift it to the other side because you can't subtract it. Clear? Yes sir. So you just need to do what? 180 minus 80 equals to 4c plus c is 5c. 4c plus c. You see? Yes sir. So 100 equals to 5c. 5c. Now 100, now you need to shift 5 to the other side, to the left hand side. So divide, divided by 100. Yes, 5c and this 20. Is 20 answer equals to c. Now this is only c is 20. It means the angle here, this angle is 20. 20, yes. And then we'll multiply 4 into 20. Yes. Here it is because it is 4c, so it means 4 into 20, 80. Which is 80 degrees. No, 100. Clear? Sir, 100. 80. 4, sir, 420 is a case. Hey, 100 to 5 se aata hai. 420 is a 80 aata hai. Ab, if you want to see if your answer is correct or not, so what you need to do? 180 equals to, ye total angle kitna hai? 80 hai. प्लस अगेन 80 है प्लस 20 है, ठीक है। तो इससे आपको मिलेगा 180 इक्वल्स टू 180। इफ ये बराबर हो तो आपका आंसर सही है। समझ आई? यस सर। अच्छा अच्छा, नाउ पार्ट डी। चलो ये मैं कर लूंगा, ये भी इजी, इतना मुश्किल तो नहीं है, ठीक है। Total angle equals to 80 and this is and the 80 degree angle is divided into two angles and one angle is 4D plus 16 and the other is 2D plus 14. Yes, exactly. So 180 equals to 16 plus 14 is 30 plus 4D plus 2D is 6D. Now shift minus 30 equals to 60. Yes, sir. Now 150 equals yes, to sir. 60. 150, yes. Now 150 divided by 6 equals to D, and D equals to 6 pe divide karoge to kya aayega? 25. Divided by 6 and it is 25 degree, ठीक है, समझ आ गई इसकी? Yes, sir. चलो एक मिनट मैं रिकॉर्डिंग पॉज कर लूं बाहर, ठीक है? Okay. अच्छा, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 6 है, इट इज वही क्वेश्चंस है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपको फिगर्स गिवन है, यहाँ पर आपको वैल्यूज गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या वो क्या बता रहा है, ठीक है, कि इफ एंगल y इक्वल्स टू 45 एंगल z इक्वल्स टू 86 फाइंड द वैल्यू ऑफ x while x, y and z are three angles lying on a straight line, ठीक है? Okay, means sir. के देखो हमारे पास एक straight line है जिसपे three angles हैं, yes, ठीक है? ये एक straight line है जिसपे हमारे पास three angles हैं, एक ये हो गया, ठीक है? तो ये वाला जो angle है
इसको हम कहते हैं कि लेट्स सपोज ये एक्स है, ठीक है, यहाँ पर ये वाई है और यहाँ पर ये जेड है, ठीक है ना। सो अब एक्स की वैल्यू हमने क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है, जेड की वैल्यू ये 86 है एंड वाई की वैल्यू 45 है, ठीक है। तो इसको हम किस तरह फाइंड आउट करेंगे, अगेन वही तरीका है, 180 माइनस सॉरी इक्वल्स टू 45 प्लस 86 प्लस एक्स, सो 180 इक्वल्स टू माइनस सॉरी माइनस 45 माइनस 86 इक्वल्स टू एक्स। तो इसके तो जो आपका आंसर आएगा वो क्या होगा, वो आपका आंसर ही होगा। यस सर, 180 माइनस 45 माइनस 86, तो देखो 86 तो ये 94 बन जाएगा, 49, ठीक है। तो आपका आंसर 49 आ गया, ठीक है। यस सर, अब दूसरा जो क्वेश्चन है उसमें x है 2y, z is equal to 3y, find the value of y, ठीक है। तो इसका मतलब है कि यहाँ x equals to what, 2y, ठीक है, z is equal to 3y, ठीक है। तो हम क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं 180 equals to x plus y plus z, ठीक है। तो लिखेंगे 180 equals to x की क्या वैल्यू है, 2y plus y is y plus and z equals to 3y, ठीक है। so 180 equals to 6y, ठीक है, सबको ऐड करोगे तो अब 6 को उधर शिफ्ट कर लो तो ये डिवाइड बाय 6 हो जाएगा equals to y and the value of y becomes 30 degrees, because 6, ठीक है। so this is your answer, समझ आई इसकी, yes sir, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 है, क्वेश्चन नंबर 7 है फाइंड फॉर द ईच ऑफ द फॉलोइंग। अच्छा ये फिर हम चलो ये भी इजी है, क्वेश्चन नंबर 6 तक हमने कर लिया, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर हमने स्ट्रेट लाइन का कर लिया, ये मैं आपको थोड़ा सा समझा लेता हूँ, फिर आपने ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7 ये आपने खुद करने, ठीक है, ये फाइल मैं आपको भेज दूंगा तो आप क्वेश्चन नंबर 7 ए बी सी डी सारे कर लेना। और हाँ ये आप अपने नोटबुक्स में नोट करते जाओ, ये जो हम यहाँ पर कर रहे हैं ना ये सारे आपने क्या करने, अपने नोटबुक्स में करने, ठीक है। यस सर, अच्छा ओके सर। क्वेश्चन नंबर 7 में मैं आपको उससे पहले जरा समझा देता हूँ कि कहाँ पर है व्हाइट बोर्ड, इसमें है न्यू शेयर व्हाइट बोर्ड, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर हमने अभी तक पढ़ा कि एक हमारे पास स्ट्रेट लाइन है, तो द टोटल एंगल ऑन दिस स्ट्रेट लाइन इज हाउ मच, 180 डिग्री मींस यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, ये कितना एंगल होगा, 180 डिग्री, ठीक है। बट वी आल्सो नो दैट कि इस लाइन का दूसरा साइड भी है, ये साइड, ठीक है, तो ये इस साइड से भी ये स्ट्रेट लाइन है ना, ठीक है। अगर इस साइड से ये स्ट्रेट लाइन है तो इस साइड से भी ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। यस सर, तो अगर यहाँ पर ये जो पूरी एरिया है ये साइड ऊपर वाला ये 180 डिग्री है, ठीक है, तो हमारे पास नीचे वाला क्या होगा, वो भी होगा 180 डिग्री, ठीक है जी। अच्छा तो अगर हम अभी एक सर्कल ले लें, लेट सपोज ये एक सर्कल है, नजर आ रहे, यस सर, लेट सपोज दिस इज अ सर्कल, ठीक है, और सर्कल के बारे में हमने पढ़ा था कि डायमीटर कट्स द सर्कल इन हाफ, ठीक है, इसको ऐसे हम कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये एंगल कितना हो गया ऊपर, 180, यहाँ, हाँ यहाँ पर ये सारा एंगल कितना हो गया,
180. सॉरी बहुत खराब कर दिया मैं, ये हो गया 180, ठीक है. सेम यहाँ पर टोटल एंगल कितना हो गया 180, ठीक है. तो इसका मतलब है कि एक सर्कल में 180 ऊपर है, ठीक है, और 180 नीचे है. तो टोटल एंगल है ना सर्कल कितना हो गया, 180 प्लस 180 विच इज 360, ठीक है. सो टोटल एंगल हमारे पास किसी भी प्लेन में 360 के बराबर होगा. हमारे पास एंगल कभी भी 360 से ज्यादा नहीं होगा. सो नाउ लेट सपोज यहाँ पर मैं ड्रा करता हूँ, ये एक लाइन हो गया, इसमें ये दूसरा लाइन हो गया, ठीक है. अब मैं कहता हूँ लेट सपोज यहाँ पर हमारे पास एंगल है 40, यहाँ पर एंगल है 140, ठीक है, यहाँ पर एंगल है 50, ठीक है. अब और यहाँ पर हमारे पास एंगल है डी, तो डी की वैल्यू हमने फाइंड करनी है, ठीक है. तो हमें देखो पता है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना एंगल, सॉरी कलर चेंज कर लेता हूँ, ये 180 हो गया और ये 180 हो गया, और टोटल कितना है 160.